राधा जी कृपया करके अपना फोन उठा लीजिए, आपका फोन बज रहा है। मिस राधा प्लीज पिक अप द कॉल। राधा जी आपसे किसी को बहुत ही जरूरी बात करना है, कृपया करके अपना जरा सा टाइम निकाल कर फोन उठा लीजिए। राधा जी आपके जानू का फोन आया है मिस राधा, कृपया करके जल्द से जल्द उठा लीजिए, वरना फोन कट भी सकता है राधा जी आपका।